बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अवेयरनेस सर्विसेज। जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं, जो कि फ्लड इमरजेंसी केस प्रोग्राम के हवाले से है। जैसा कि आप सबको पता है कि कमोबेश पिछले 40 दिनों से जो है ये प्रोग्राम जारी है और कैंप साइट्स पर जो है वो 25,000 रुपये फ़ी घराना दिए जा रहे हैं। तो ये सिलसिला जो है वो विदाउट ब्रेक, मतलब किसी छुट्टी के बगैर जो है वो चलता आ रहा था। इसमें जो है वो कोई छुट्टी नहीं की गई थी एक दिन के लिए भी, मतलब सैटरडे संडे भी ऑन था। तो इसी हवाले से एक मेरे व्यूअर हैं, उन्होंने जो है मुझसे सवाल पूछा। आस्क टीवी के नाम से उनकी आईडी है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। उन्होंने पूछा है कि भाई कल पेमेंट मिलेगी फ्लड रिलीफ वाली या सिस्टम ऑफ होगा। तो दोस्तों, इस हवाले से जो है वो अपडेट आ चुकी है कि भाई कल जो है वो सिस्टम ऑफ होगा। बरोज़ जुमेरात जो है वो सिस्टम बंद रहेगा, क्योंकि न्यू पेमेंट जो है वो जनरेट होने जा रही है। और कल की डेट जो है वो 6 अक्टूबर 2022 जो है वो सिस्टम जो है वो बंद रहेगा। क्लियर हो गया? तो ये अनाउंस हो चुका है और आपको कैंप साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है कि जुमेरात को सिस्टम बंद रहेगा। न्यू पेमेंट जनरेट होगी 7,000 वाली। मैंने आपको बताया था कि तकरीबन 7 तारीख से जो है वो पेमेंट स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो 6 तारीख जो है वो सिस्टम बंद है, कैंप साइट्स पर जाने की ज़रूरत नहीं है और सिस्टम जो है वो बंद रहेगा। न्यू पेमेंट जनरेट होगी, उसके बाद जो है ये पेमेंट मेरे ख्याल में दुकानों पे ही चलेगी, रिटेल शॉप्स पर ही चलेगी और कैंप साइट्स जो है वो क्लोज़ हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।